वेलकम टू माय चैनल बाजीगा ऑफर। आज मैं बात करूंगा 1000 वाट PMPO एम्पलीफायर स्टीरियो एम्पलीफायर है। इसका पैक कुछ ऐसा है, 1299 का लिखा हुआ है, लेकिन ये आपको 1000 में मिल जाएगा। मैं इसका अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ, मैंने चला के भी देखा, इसका साउंड काफ़ी अच्छी है। मैं दिखा देता हूँ इसके अंदर क्या क्या है। एक प्रीएम बोर्ड है, इसके ऊपर है स्टीरियो बेस ट्रेवल किट। यहीं से आपको वॉल्यूम ट्रेवल और बेस मिल जाते हैं। कंट्रोलर और नीचे जो ब्लू कलर का बोर्ड है, ये असली बोर्ड है एम्पलीफायर का। लिखा हुआ है 5200 1943 स्टीरियो एम्पलीफायर PMPO 1000 वाट। ये तोशिबा ओरिजिनल 2SC 5200 और 2SC 1943 का ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। दो स्टीरियो चैनल पे आपको 100 वाट टोटल 200 वाट मिलेगा। और ये जो प्रीएम है ये पहले देख लेते हैं। प्रीएम बोर्ड में जो लगा हुआ है बेस वॉल्यूम और ट्रेवल का पोटेंशियोमीटर, ये पहले देख लेते हैं कौन कौन सा लगाया गया है। मेन वॉल्यूम पे जो लगाया गया है वो 2047 के का है, और बेस और ट्रेवल पे 100 के और 100 के का लगाया गया है। और यहीं पर जो आउटपुट लिखा है ये ऑडियो आउटपुट है, और ये इनपुट देना है आपको। ब्लूटूथ रिसीवर से भी दे सकते हो ऑडियो इनपुट। ब्लूटूथ मॉड्यूल के लिए 5 वोल्ट इनपुट यहीं से आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर 7805 लगा हुआ है हीट सिंक के साथ 5 वोल्ट निकालने के लिए। ये प्रीएम बोर्ड तो आपने देख चुके हैं बहुत सारे। और इसके पीछे देखिए 12 वोल्ट से वर्क करता है। सब कुछ इसमें इंग्लिश में लिखा हुआ है, 12 वोल्ट पॉजिटिव, 12 वोल्ट नेगेटिव। प्रीएम बोर्ड के लिए जो 12 वोल्ट इनपुट आपको चाहिए वो आपको देना है। 12 ट्रांसफार्मर आप 1 एम्पेयर या फिर 1.5 एम्पेयर का लगा सकते हो। यहीं पर देखिए जहाँ पर 012 TF लिखा है, यहीं पे आपको ट्रांसफार्मर लगाना है 012 का। और यहाँ पर जो 4 डायोड है 4007 का है। और ये जो बोर्ड है ये हीट होता है, काफ़ी देर तक चलाओगे तो ये हीट होगा। और इसके लिए आपको एक फ़ैन लगाना पड़ेगा। यहीं से आपको 12 वोल्ट DC मिल जाएगा। 12 वोल्ट DC का आप एक फ़ैन लगा सकते हो, यहाँ पर ठंडा रहेगा, अच्छे से काम करेगा। और यहीं पे आपको मेन ट्रांसफार्मर लगाना है 24026 का। यहीं पर लिखा हुआ है, बीच में 0 और दोनों तरफ 2626 है। आप इस पे 30030 का भी ट्रांसफार्मर लगा सकते हो। इसका जो डायोड दिया गया है 5408 का 8 डायोड AC को DC करने के लिए। यहीं पर देख लेते हैं इसका जो कैपेसिटर है, जो 12 वोल्ट का ट्रांसफार्मर आप लगाएंगे, इसका जो कैपेसिटर है वो यहीं पर लगाया गया है। ये 16 वोल्ट 1500 माइक्रोफैरड का है, ये आप देख सकते हो। अभी जो बहुत सारे ट्रांसफार्मर आने लगा है उसमें एक तरफ 24026 और एक 012 का चैनल रहता है, वो ट्रांसफार्मर आप यूज में ले सकते हो, अच्छा रहेगा। चलिए इसका मेन कैपेसिटर देख लेते हैं। एक कैल्ट्रॉन का है 50 वोल्ट 4700 माइक्रोफैरड का है। आप इसके लिए जो ट्रांसफार्मर यूज में लेंगे वो 8 एम्पेयर तक की आप ले सकते हो। 24026 8 एम्पेयर मैक्सिमम, इससे ज़्यादा नहीं। आप मिनिमम 5 एम्पेयर लगाइए, अच्छा रहेगा। अगर ये बोर्ड किसी वजह से ख़राब भी होता है तो रिपेयरिंग भी तुरंत हो जाएगा। इसमें सारे सामान का क्या क्या वैल्यू है सब लिखा हुआ है, आपको सिर्फ लाना है और लगाना है। और ये जो इसका जो हीट सिंक है काफ़ी मोटी है और बड़ी भी है। फिर भी आपको एक फ़ैन लगा देना चाहिए, क्योंकि अगर आप ज़्यादा देर तक चलाओगे तो हीट तो होगा ही, और ठंडा रहने से अच्छे से काम करेगा ट्रांजिस्टर। और यहाँ पर जो इनपुट लिखा हुआ है ये आपको ऊपर से नहीं दिया गया है, नीचे से सोल्डरिंग कर दी गई है। पहले प्रीएम बोर्ड आपको दिखा देता हूँ, जहाँ से ऑडियो आउटपुट आया है प्रीएम बोर्ड से। ग्रीन, येलो और वाइट, ये जो 3 वायर कनेक्टर के साथ आया है वही है। यह देखिए प्रीएम बोर्ड पे आउटपुट लिखा हुआ है, यहीं से आ गया है। इसका जो वाइट कलर है वो लेफ्ट चैनल है, और ग्रीन कलर राइट चैनल है, और येलो ग्राउंड है। और स्पीकर देख लेते हैं आउटपुट। ये स्पीकर का ग्राउंड है, ये नेगेटिव लिखा हुआ है, और यहीं पर स्पीकर का पॉजिटिव लेफ्ट चैनल है। और यहाँ पर राइट चैनल पे आ जाते हैं। राइट चैनल पे भी ऐसे ही लिखा हुआ है, स्पीकर पॉजिटिव राइट, स्पीकर नेगेटिव। आपको यहीं से लगाना है 2 स्पीकर। अब 80 वाट से लेके
150 वाट तक की ऊफार इसमें आप लगा सकते हो। और यहाँ पर होल दिया गया है बोर्ड पे माउंट करने के लिए। नेक्स्ट वीडियो पे मैं इसका फुल वायरिंग दिखा दूंगा आपको। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दीजिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। आसपास ईयरफोन है तो लगा लीजिए। मोबाइल से मैं इसको रिकॉर्डिंग करूँगा, थोड़ा डिस्टोरेशन आ सकता है, आप सुनते रहिए। एनसीएस का गाना है। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall, fear of weight, the person you are.